क्या माइक्रोवेव में मेटल डालना सच में इतना डेंजरस होता है? हाँ, और उसके पीछे का रीजन है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स। माइक्रोवेव ओवन फूड को हीट करता है वेव्स के जरिए, लेकिन जब आप मेटल डालते हो तो ये वेव्स मेटल के सरफेस से रिफ्लेक्ट होने लगती है। रिजल्ट, माइक्रोवेव के अंदर स्पार्क्स निकलने लगते हैं जैसे बिजली की चिंगारियां। और अगर स्पून या फॉइल का शेप थोड़ा शार्प हो तो ये स्पार्क्स फायर तक ले जा सकते हैं। इसीलिए माइक्रोवेव के अंदर कभी भी एल्यूमिनियम फॉइल, स्टील बोल्स या मेटल स्पून्स यूज मत करो। हाँ, लेकिन कुछ स्पेसिफिक मेटल कंटेनर्स माइक्रोवेव सेफ बनाए जाते हैं, पर उन पे क्लियरली लिखा होता है, तो बिना लेबल के मेटल का माइक्रोवेव में यूज मत करना। इट्स नॉट वर्थ द रिस्क। अगर तुमको ये पहले से पता था तो कमेंट्स में बताओ, और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना।